Dinesh Verma. Dinesh Verma is a serial entrepreneur with 15 years of experience. He has led government and private initiatives for renowned organizations like Bamboo Commission of India, Toy Association of India, MSME, PhD Chamber of Commerce, Department of Science and Technology, NCERT, SCERT, Spice and Nectar. He has worked across geographies like US, UK, Spain, Cambodia, Sweden and Scandinavia. He has served MSME India across clusters like Udemy, scientific instruments, consumer products and industry. He has mentored 25 plus startups across the field of product design and commerce. He has successfully implemented 100 plus projects across India with exponential growth of product clients. He is a part of the initiatives like education for the underprivileged, employment for the waste of pickers and upliftment of the artisans. He has initiated a nationwide awareness program to preserve Indian art and uplift the associated artisans. He is the founder member of the People Tree, promote art and execute social welfare programs for the artisans community across India. ভাবছোন প্ৰিয় দৰ্শকসকল, আজি এজন ব্যক্তি আমাৰ মাজত আহি উপস্থিত হৈছে। তেখেতৰ সৈতে আমি কিছু কথা পাতোঁ, তেখেতৰ সৈতে চিনাকি হওঁ আৰু তেখেত কি কৰে কি নকৰে তেখেতৰ লগত আমি কিছু কথা পাতোঁ। যে তেখেত আহিছে আমাৰ নৰ্থ ইষ্টলৈ প্ৰথমবাৰৰ বাবে আহিছে, তেখেতে কিয়নো আহিছে, কি এটা বিশেষ কথা লৈ আহিছে, তাৰ ওপৰত আমি কিছু কথা পাতোঁ। চ' দিনেশ বৰ্মা জী, ৱেলকাম কৰতে হ্যায় হামাৰি শ্ব' পে আপকো। অৰ পেহলে হম জানা চাহেংগে কি আপকে বাৰে মে অৰ আপকা জো য়ে পিপল ট্ৰী হ্যায় তো উসকে টীম কে বাৰে মে থোড়া জানা চাহেংগে। मैं दिनेश वर्मा, आई कम फ्रॉम अ टाउन ऑफ कॉल्ड भोपाल विच इज़ द कैपिटल ऑफ मध्य प्रदेश। मैं पिछले 15 साल से डिज़ाइन इंडस्ट्री के लिए काम कर रहा हूँ और पिछले 15 सालों में मैंने काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं, उनमें से एक पीपल ट्री है। मेरे पिछले कामों पर अगर देखा जाए तो मैंने करीब 100 से अधिक प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से लेकर प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस के लिए किए हुए हैं। मैंने करीब 25 से 30 स्टार्टअप्स को मेंटर किया हुआ है और ये स्टार्टअप्स जो काम कर रहे हैं आज के डेट में, ये प्रोडक्ट डिज़ाइन से रिलेटेड बहुत सारे ऐसे इनिशिएटिव से रिलेटेड काम कर रहे हैं जिसमें अंडर प्रिविलेज के लिए एजुकेशन, जिसमें एम्प्लॉयमेंट फॉर वेस्ट पिकर्स और जिसमें अपलिफ्टमेंट ऑफ आर्टिसंस का काम चल रहा है। सो इन्हीं स्टार्टअप से मैंने भी इंस्पायर होकर सोचा कि अब एक ऐसा वक्त आ गया कि स्टार्टअप्स को साथ में लाया जाए और एक इनिशिएटिव लिया जाए जिसमें हम पूरे इंडियन आर्ट और आर्ट फॉर्म्स को अपलिफ्ट कर सकें और इसलिए शुरुआत हुई द पीपल ट्री की। এই ৰহকল আপোনালোকে গম পালে যে তেখেতে এটা তেখেতে এফৰ্টতকৈ বেছি কোম্পানীত কাম কৰিছে আৰু তেখেতে বিশেষ এটা গুৰুত্ব দি পেলাই পিপল ট্ৰী ষ্টাৰ্ট কৰিছে। তো আমি জানো যে পিপল ট্ৰী এক্স হয় কি আৰু ইয়াৰ মেইন ভিজনছ কি, গ'লছ কি, তাৰ বিষয়ে আমি কিছু কথা জানো আহক। जिसमें डिजाइनर्स, टेक्नीशियंस और ऐसे लोग जुड़े हुए हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर से बिलोंग करते हैं, जो मिनिस्ट्री ऑफ हैंडलूम हैंडीक्राफ्ट से बिलोंग करते हैं। इस कम्युनिटी का एक मेजर ऑब्जेक्टिव ये है कि हम इंडियन आर्ट फॉर्म्स और उनकी स्टोरी जो है, मतलब पूरा आर्टिस्ट लोग हैं जी, ये आर्टिस्ट हैं, इसमें डिज़ाइनर्स हैं, इसमें प्रमोटर्स हैं, इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कॉमर्स कर सकते हैं, हैंडीक्राफ्ट हैं। দৰ্শকসকল, আমি গম পালোঁ যে পিপল ট্ৰী কি হয় আৰু ইয়াৰ ভিজনছ কি কি, গ'লছ কি কি হয় আমি গম পালোঁ। চ' আমি এবাৰ তেখেতৰ পৰা সোধোঁ যে তেখেতে এই যে সুন্দৰ পদক্ষেপ, এই পদক্ষেপটো আমাৰ অসমকে ধৰি উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চললৈ যে তেখেতে লৈ আহিছে, ইয়াৰ উদ্দেশ্য কি বা তাৰ পৰা কি কি লাভ লাভ হ'ব তাৰ বিষয়ে কিছু জানো আহক তেখেতৰ পৰা। सो वर्मा जी, आप बताइए कि आप आपने जो ये जो पीपल ट्री है तो आपने नॉर्थ ईस्ट रीजन को क्यों सिलेक्ट किया और इसके से मतलब क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है इसके? आई थिंक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। नॉर्थ ईस्ट क्यों, नॉर्थ ईस्ट और क्यों चुना? वैसे तो हम देखा जाए तो पूरे आधे देश में ये प्रोग्राम चलाना चाहते हैं, बट नॉर्थ ईस्ट एक ऐसी जगह है जहाँ पर हम सभी जानते हैं कि पूर्व एक ऐसा एरिया है जहाँ जो हमारे पूरे भारतवर्ष में जाना जाता है उसकी सुंदरता के लिए और वहाँ के लोग नेचर से हमेशा क्लोज रहते हैं। बिल्कुल, तो आप जब भी देखेंगे वहाँ के आर्ट और आर्ट फॉर्म्स कल्चर और नेचर से काफ़ी क्लोज हैं। तो आई थिंक वो काफ़ी अच्छा एग्जांपल है बाकी ज्योग्राफीज, बाकी एरियाज के लिए भी। सो दैट्स व्हाई नॉर्थ ईस्ट। तो आपने नॉर्थ ईस्ट को, हमें पता भी लग गया कि आपने नॉर्थ ईस्ट को सिलेक्ट भी किया है, तो इससे मतलब हम
क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं पीपल ट्री से नॉर्थ के लोगों के लिए? देखिए जैसे कि मैं बता रहा था, पीपल ट्री एक कम्युनिटी है आर्टिसंस की, डिजाइनर्स की और टेक्नीशियंस की। तो पीपल ट्री का एजेंडा है कि वो हर स्टेट में एक रिप्रेजेंटेटिव बनाएगा और उस रिप्रेजेंटेटिव के थ्रू वहाँ के सारे आर्टिसंस कनेक्ट हो सकेंगे पीपल ट्री से। और अगर ये आर्टिसंस पीपल ट्री से कनेक्ट होते हैं तो हमारे दो जो मेन ऑब्जेक्टिव जो मैंने आपको पहले भी बताए थे, उसके थ्रू हम आर्टिसंस की स्टोरीज, उनकी कहानियाँ, उनके आर्ट फॉर्म्स को एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर लेके जाना चाहते हैं। और हर आर्टिसन हमसे ये एक्सपेक्ट कर सकता है कि उसका आर्ट फॉर्म उसके ट्रू फॉर्म में और बहुत ही प्योर फॉर्म में एक इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जाएगा और साथ ही साथ उससे रिलेटेड जितने रिटर्न्स हैं वो आर्टिसन को मिलेंगे। আমি লোক আমি গম পালো যে তখন একটা ধুনিয়া পদক্ষেপ নর্থ ইষ্টর কারণে তখন লো আছে, একটা প্রোগ্রাম লো আছে যে প্রোগ্রামের নাম হয়েছে NLPA। একচুয়ালি NLPA হয় কি, আমি তখন মুখে আমি জানো যে NLPA জড়িয়ে কেন ধরনের আর্টিস্ট সকলে কানেক্ট হব পড়ব বা ইয়ার সুবিধা কি কি। তো আপ বতাই কি NLPA কিয়া হয়, উসকে বারে থোড়া ডিটেইলস মে আমারে দর্শকো কো থোড়া বতাই কি। বিলকুল জেসে কি মানে কহা থা কি ইয়ে প্রোগ্রাম না সিফ নর্থ ইস্ট মে হাম চাহতে হ্যায়, প্রোগ্রাম পুরে ভারত দেশ মে চাহতে হ্যায়। तो पीपल ट्री का एजेंडा है कि एक नेशनल लेवल प्रोग्राम फॉर आर्टिसंस लॉन्च किया जाए और इस प्रोग्राम के थ्रू ना केवल आर्टिसंस आपस में मिल सकते हैं, आपस में अपनी टेक्निक्स अपने स्किल्स को शेयर कर सकते हैं, बट साथ ही साथ इस प्रोग्राम के थ्रू जितने गवर्नमेंट पॉलिसीज हैं, स्कीम्स हैं, उसको हम आर्टिसंस के यूज़ में ला सकते हैं। और साथ ही साथ इस प्रोग्राम में हम अपलिफ्टमेंट ऑफ आर्टिसंस की बात हो रही है, तो उनकी फैमिलीज के लिए एजुकेशन, उनके लिए नया स्किल सेट, उनके लिए कुछ नए टूल्स और कुछ वर्कशॉप्स की अवेलेबिलिटीज भी हम करवाना चाहते हैं इस प्रोग्राम। तो और इसके बाद और एक बात जानना चाहेंगे, इसके जो पार्टनर्स और स्टेक होल्डर्स जो है तो उनके बारे में थोड़ा बताएंगे क्या? जी, तो इस नेशनल प्रोग्राम में अगर हम पार्टनर्स की बात करें तो इसमें आपको पीपल ट्री का टीम, जैसे कि मैं बता रहा था, डिजाइनर्स, आर्टिसंस और टेक्नीशियंस वो आपको मिलेंगे। आर्टिसंस मिलेंगे फ्रॉम ओवर ऑल ओवर इंडिया। अदर पार्टनर्स की बात करूँ तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, डिपार्टमेंट ऑफ हैंडीक्राफ्ट, डिपार्टमेंट ऑफ हैंडलूम, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इनिशिएटिव्स हैं और डिपार्टमेंट्स हैं, ये भी हमारे पार्टनर्स होंगे जो कि सपोर्ट करेंगे इस प्रोग्राम को। ৰকল আমি গম পালোঁ যে তেখেতে উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ যিসকল আৰ্টিচেন্স আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা সুবিধা আৰু গোটেই ভাৰতবৰ্ষকে ধৰি গোটেই বিশ্বৰ ভিতৰত তেখেতে যিখিনি কলাসকলকে এটা কানেক্ট হ'বৰ কাৰণে এটা সুবিধা কৰি ল'ব বিচাৰিছে। আৰু তেখেতৰ পৰা পিপল ট্ৰীৰ পৰা কি সুবিধা আপোনালোকে পাব সেই বিষয়ে আপোনালোকে অৱগত কৰিলোঁ। কিন্তু তেখেতে যে নৰ্থ ইষ্টলৈ আহিলে আৰু আহি পেলাই নৰ্থ ইষ্টৰ আমাৰ যিসকল আৰ্টিচেন্স আছে তেওঁলোকৰ পৰা কি এক্সপেক্ট কৰে তেওঁ, আমি সেই কথাটো এবাৰ জানো। अंधविश्वास ना करें, जो भी हम काम कर रहे हैं उसके रिजल्ट्स को देखें और हमसे जुड़े, क्योंकि ये जिन कहानियों की और जिन आर्ट फॉर्म्स की मैं बात कर रहा हूँ, ये ना केवल एक धरोहर है इंडिया के लिए, बट ये एक धरोहर है पूरे विश्व के लिए। तो प्लीज़ इसमें हमारा साथ दें, एंड ट्रस्ट अस। पीपल ट्री के जरिए मतलब एक अच्छा प्लेटफॉर्म लोगों को मिल सकता है और जी आप लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं कि मतलब आर्टिसंस आके ज्वाइन करें पीपल ट्री में। जी बिल्कुल। तो हम ये जानना चाहेंगे कि पीपल ट्री में कैसे कनेक्ट हो सकते हैं, उसके थोड़ा डिटेल्स में बताएंगे तो। जी, बहुत ही आसान तरीका है। आप सोच सकते हैं पीपल ट्री को आपकी आर्टिसंस के लिए एक हेल्पलाइन की तरह। आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आप हमारे, जैसे कि मैंने आपको बताया था, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं हर स्टेट में, आप हमारे रिप्रेजेंटेटिव को डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। और आप कोई भी पीपल ट्री के मेंबर को किसी भी मीडियम के थ्रू, जो कि हम प्रोवाइड करेंगे बहुत ही जल्दी, जो कि डिजिटल भी होगा, ऑनलाइन भी होगा, फोन लाइन पे भी होगा, उसके थ्रू आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं आपकी किसी भी चीज़ को। तो दिनेश वर्मा जी, आप हमारे नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं, उत्तर पूर्वांचल के जो लोग हैं, तो उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल, मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा धन्यवाद मुझे यहाँ पे बुलाने के लिए और पीपल ट्री के बारे में सुनने के लिए। दूसरा, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि किसी भी चीज़ की शुरुआत ऐसे होनी चाहिए कि आप जिन लोगों को जोड़ें वो और भी लोगों को जोड़ पाएं। तो मेरे को ऐसा विश्वास है कि यहाँ के लोग लीडर्स बनेंगे
और इनके थ्रू और भी आर्टिसंस हमारे पास पूरे ना केवल नॉर्थ ईस्ट के ना केवल हिंदुस्तान के बट वर्ल्ड ओवर के आर्टिस्ट आके हम लोगों से जुड़ेंगे। और मेरी आपसे ये गुजारिश है, प्लीज़ कम एंड सपोर्ट अस एंड प्लीज़ ट्रस्ट अस एंड लेट अस एक्सपांड द कम्युनिटी टुगेदर। ডক্টর আপোনাৰ গম পালে তেখেতে বহুত ধুনীয়াকৈ ক'লে যে তেখেতৰ যিটো প্ৰগ্ৰেম হয় সেই প্ৰগ্ৰেমটোৰ বিষয়ে ক'লে যে পিপল ট্ৰি গ্ৰী হয় আৰু সকলো আৰ্টিচেন্সক ভাৰতবৰ্ষকে ধৰি গোটেই বিশ্বৰ ভিতৰত কানেক্ট হোৱাৰ এটা ধুনীয়া সুবিধা তেখেতে লৈ আহিছে, এটা অপৰচুনিটি লৈ আহিছে। চ' আমি এইটোৱে বিচাৰোঁ যে আপোনালোকে আহক, জানক কি হয়, পিপল ট্ৰি জইন কৰক আৰু জানক ইয়াৰ বিষয়ে, আৰু যিসকল আৰ্টিচেন্স আছে সকলোৱে কানেক্ট হওক ইয়াৰ লগত। আৰু ইয়াৰ যিখিনি আপোনালোকে কেনেকৈ জইন কৰিব তাৰ আমি নাম্বাৰ আপোনালোক স্ক্ৰীনত দেখাই আছোঁ, আপোনালোকে হয়তো দেখা পাইছে, গতিকে কণ্টেক্ট কৰিব পাৰে আপোনালোকে। আৰু আমি বিচাৰোঁ যে আপোনালোকে আহক এবাৰ বোলো, আপোনালোকে জইন কৰি চাওক সকলো আৰ্টিচেন্সে যে কি হয় জানক, আৰু এটা কানেক্ট হোৱাৰ এটা যিটো ধুনীয়া সুবিধা দিছে সেই সুবিধাটো আপোনালোকেও গ্ৰহণ কৰক। চ' থেংক ইউ দিনেশ বৰ্মাজী কি আমাৰ শ্ব' মে আয়ে অৰ ধৰকল তেখেতক লগ পাই মোৰো ভাল লাগিলে, আপোনালোকৰো হয়তো ভালেই লাগিছে, এটা ধুনীয়া পদক্ষেপো লৈ আহিছিলে তেখেতে। গতিকে আপোনালোকে চাওক এবাৰ জইন কৰি, আৰু তাগিয়াকে লৈ আজিৰ অনুষ্ঠান আমি সামৰিব লৈছোঁ। ধন্যবাদ।